ऐसी बरसात आज तक सूरत में हमने भी नहीं देखी है। 12 साल के अंदर ऐसी मूसलाधार बरसात चल रही है। जहाँ है वहीं चक्का जाम। समय है 5:15 बजे है और अंधेरा हो गया पूरा, क्योंकि बादल बहुत काले काले आ गए ऊपर से। और बिजली एक साथ में कड़का कर दी।